दोस्तों घड़ी चल रही है लेकिन टाइम सेट नहीं हो रहा। समस्या छोटी है लेकिन काम बहुत सटीक है। सही क्राउन बटन ढूंढना भी एक बहुत जरूरी टास्क होता है। यहीं से असली खेल शुरू होता है। इसके बाद आती है स्टम रॉड, जिससे सीधे टाइम को कंट्रोल किया जाता है। हम क्राउन को स्टेम रॉड में फिट करने के लिए पिन वाइजर की हेल्प लेते हैं। सबसे पहले स्टेम रॉड को पिन वाइज में अच्छे से टाइट किया जाता है ताकि उस पे क्राउन बटन को फिट किया जा सके। यहाँ पर जरा सी गलती और आपका पूरा सेटअप बेकार। दोस्तों ये वीडियो आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्राउन बटन को स्टेम रॉड में फिट करने के बाद उसको मूवमेंट पर फिट करके भी चेक किया जाता है कि वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। इसके लिए मैकेनिक सर स्टेम रॉड को कई बार पुश करके चेक करते हैं कि वो झटका लगने पर बाहर तो नहीं आ रहा है। ये सारी जांचें हो जाने के बाद ये पक्का हो जाता है कि स्टेम रॉड प्रॉपर वर्क कर रहा है।